वॉशिंग मशीन में क्या कर रहा है तू? ये इस इंजेक्शन लगा रहा है। ये एलजी का वॉशिंग मशीन में देखो क्या कर रहा है ये जुनाई। ये इंजेक्शन लगा रहा है शिव। इंजेक्शन क्यों लगा रहा है भाई? ये भी एक टेक्निकल तरीका है। जो स्पिन ड्रम जो है वो बहुत वाइब्रेशन होता है क्योंकि इसका अंदर पानी ड्राई हो गया था, इसीलिए हमने ये तरीका निकाला था। निकाल और दो और दो। ये देखो पानी ख़त्म हो गया था, अभी ये पानी बाहर निकल आएगा। देखो ये ब्लू पानी जो है हाँ हो गया। ये यहाँ से घुसा। ये देखो सिरिंज लगा रहा है। ये एक्चुअली कंपनी को मालूम नहीं है ये तरीका, लेकिन ये हम लोगों को मालूम है। ये बहुत पहले से हम लोग ट्राई करते हैं और ये काम करके हम लोग सक्सेस हुआ है, इसीलिए ना कपू 막들어 कपू 떡 떡해 ये थोड़ी देर पहले हम लोग ये होल किया था ना, अभी होल को ये देखो अभी बड़े पोस्ट मारो। Hey, tahan lo, may lagi sanya. हे अच्छा उधरो उधरो। थोड़ी देर पहले हम लोग जो होल किया था ना, अभी होल को सील करेंगे। जो इस तरह चाकू को गर्म करके, नहीं तो पानी जो है वो निकल जाता है। यहाँ पे भी हो जाता है। अभी हो गया।